दिखाता हूँ आपको प्लास्टिक कंपोनेंट कैसे चेक करते हैं। जैसे डिस्प्ले कनेक्टर है या पत्ते का टूट गया तो हम लोग कैसे निकालेंगे सेफली और उसको दोबारा कैसे लगाएंगे। देखो मैं आपको दिखाता हूँ। तो इसमें हमने फ्लेक्स लगा लिया है। डिस्प्ले में दिखा दो, डिस्प्ले में इसको एक कोने से पकड़ेंगे, ये नहीं कि पूरे से। देखो खिसका लिया मैंने, ये निकल गया। देखो मैं आपको बिल्कुल सेफली, देखो ये सेफली कनेक्टर निकल चुका है ये। और इसको निकाल के रखेंगे। फिर इसको दोबारा लगाना है तो कैसे लगाएंगे, क्या क्या चीज़ और क्या इसका हमको क्या ध्यान देना है। देखो जो फिर इसमें लगाएंगे फ्लेक्स, और फ्लेक्स लगाने के बाद थोड़ा सा डिशोल्डर से इसका पुराना वाला जो वो निकाल लेंगे, जो पीपीडी है शोल्डर। उसके बाद अपना पीपीडी लगाएंगे। ये देखो मैंने पीपीडी लगा लिया है और फ्लैश भी लगा दिया है। और उसके बाद हमको पूरे पिनों में इसके ये लगा देना है, आयरन फेर देना पूरे पिनों में। देखो बराबर से लग चुके हैं। उसके बाद मैं इसको आयरन के मदद से लगाऊंगा। थोड़ा सा फ्लेक्स लगाएंगे। और इसमें रखेंगे बस, इसको छोड़ देंगे। देखो ये फाइनल लग चुका है। ये देखो एकदम पूरे पिन अपना सोल्ड हो चुका है। मैं आपको देखो कैमरा में दिखा देता हूँ और क्लीन करके दिखाता हूँ। तो इसकी सारी पिनें सोल्ड हो चुकी हैं। देखो ये पूरा, अगर आप जैसे निकालेंगे वैसे ही लगा देंगे तो नहीं लगेगा, मगर हमें पीपीडी अप्लाई करना ज़रूरी है उसमें। देखो एकदम बिल्कुल क्लीन लग चुका है। तो इसी तरह वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल में आइए और देखिए और सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएं कि कौन सा वीडियो आपको चाहिए। उसी टॉपिक पे वीडियो में बना के दे दूँगा आपको।